I want to read a verse from Matthew 22, verse 14. For many are called, but few are chosen. Matthew 22, verse 14. क्योंकि बुलाए गए तो बहुत है परंतु चुने हुए थोड़े हैं। Many are called, but few are chosen. बुलाए गए बहुत है लेकिन चुने हुए थोड़े हैं। I want to continue from the morning session. मैं सुबह के जो सेशन से मैं कंटिन्यू करना चाहूँगा। See in verse chapter 20, Matthew chapter 20. मत्ती उसके 20वें अध्याय में हम वापस देखते हैं। You know, you were thinking about parable with the Lord. Wanted to teach us something from about the kingdom of heaven. तो स्वर्गीय राज के बारे में प्रभु जो हमें दृष्टांत के द्वारा बताना चाह रहे थे हम सोच रहे थे. There the people who were called in the beginning, that means who have been working for 12 hours from the beginning to the evening, have one complaint. तो यहाँ पे देखते हैं कि जो दाग की बारी के लिए मजदूरों को बुलाया गया था उनके पास कुछ शिकायत थे जो शाम के वक्त आए थे. See that the complaint. How can he make them equal? And see, in verse 12, तो वचन 12 में हम देखते हैं कि कुछ लोग जो है जो मजदूर हैं वो लोग कैसे शिकायत कर रहे हैं. See, they are saying these last men have worked only 1 hour, and you have made them equal to us who have borne the burden and the scorching heat of the day. तो जो सुबह से जो मजदूर लोग परिश्रम कर रहे थे उन लोगों के पास कुछ शिकायत थे जो शाम के वक्त आए थे. वो कह रहे इन पिछलों ने एक ही घंटे काम किया और तूने उन्हें हमारे बराबर कर दिया. सीनियर तो उन लोग अपने आप को जो है एक सीनियर यानी अपने ऊंचे पद को बता रहे वहाँ पर. वी हैव वर्क्ड फ्रॉम द बिगिनिंग हमने सुबह से काम किया है. दे हैव कम वेरी लेट वो लोग जो है बहुत ही लेट आए. So we are senior. तो हम लोग उनसे बढ़कर हैं. They are junior. वो लोग हमारे नीचे हैं. We worked a long years. तो हम काफी साल काम करते हैं. Sometimes say they have worked for few years only. और फिर हम कभी कभी कहते हैं उन लोगों ने थोड़े साल काम किए हैं. How can you make them equal? तुम कैसे हम हमारे बराबर उनको कर सकते हो? See, in the church there is no seniority. इन कलीसियाओं में कोई भी सीनियर नहीं है. In God's kingdom also there is no senior. प्रभु के राज्य में भी कोई भी सीनियर नहीं है. God's preference is based on something different. प्रभु जो पहला स्थान देता है वो कुछ अलग तरीके से देता है. See Matthew chapter 10:42. तो मत्ती उसके 10वें अध्याय में मत्ती 10वां अध्याय उसका 42वां वचन देखते हैं. We read in some place that those who humble themselves will be exalted and those who exalt themselves will be humbled. हम वहाँ पे देखते हैं कुछ वचन ऐसे हैं कि जो लोग नम्र करेंगे उनको ऊंचा उठाया जाएगा. So I invite you to meditate on this Matthew chapter 10 verse 41 onwards. तो मत्ती उसके 10वें अध्याय में 41वें वचन से हम देखते हैं. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. वचन कहता है जो भविष्यताओं को भविष्यता जानकर ग्रहण करे तो भविष्यता का बदला पाएगा. There are two people addressed here. तो यहाँ पे दो लोगों के बारे में कहा गया है. One is a prophet. एक है भविष्यता. The other one is who has received a prophet. और दूसरा जो है जिसने भविष्यता को अपनाया है. So what this person who has received a prophet is receiving the reward. तो यहाँ पे कि जो जिसने भविष्यता को ग्रहण किया है उसने पुरस्कार पाया है. The prophet is receiving the same reward as that person who has received the prophet. अब भविष्यता को भी वही पुरस्कार मिल रहा है. See, it is जो व्यक्ति ने भविष्यता को अपनाया है. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. यहाँ पे लिखा है कि जो भविष्यता को भविष्यता जानकर ग्रहण करे वो भविष्यता का बदला पाएगा. And he who receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. और आगे लिखा है कि जो धर्मी को धर्मी जानकर ग्रहण करे that's a person who is righteous. That's a person who is righteous. एक व्यक्ति जो धर्मी है all through his life he is struggling and suffering and facing lot of tribulation persecution whatever it is. उसके जीवन भर में उसने बहुत सारे दुख परिश्रम उठाए तकलीफ उठाए होंगे. The prophet or a righteous person या हो सकता है भविष्यता या धार्मिक व्यक्ति हो सकता है. But simply a person is receiving him, accepting him and supporting him. He is receiving the same reward.
तो आप उदाहरण पर देख लो एकदम साधारण जैसे वो भविष्यता या तो धर्मी को उसने अपना लिया उसको भी उनके जैसा ही बदला मिल रहा है. इफ यू आर इन दिस प्लेस अगर तुम इस जगह पे रहोगे तो हाउ बी वुड फील तो तुम कैसा महसूस करोगे. विल यू नॉट से सी वी हैव बीन सफरिंग फ्रॉम द बिगिनिंग as a prophet as a righteous person for your name sake we have been suffering a lot. हम कह सकते हैं कि हमने शुरुआत से धर्मी या भविष्य का कह मानकर हमने बुरा दुख तकलीफ उठाया है शुरुआत से. नॉट ऑफ दिस पर्सन एनकरेज मी और सपोर्टेड मी इस व्यक्ति ने मुझे कोई प्रोत्साहित नहीं किया मुझे ऊंचा उठाया भी नहीं कुछ. बट हाउ कैन यू मेक अ सीक्रेट टू हिम तुम कैसे उस व्यक्ति को मेरे समान बराबर बना रहे हो. यू आर गिविंग द सेम रिवॉर्ड फॉर दिस पर्सन आल्सो तुम उस व्यक्ति को भी सेम मेरे जैसा ही पुरस्कार दे रहे हो. You may have that attitude. हमारे अंदर वो मनोवृत्ति हो सकती है. Dear brothers, when we are in the church, we may think that we are senior, we are older, we have come from the beginning of the fellowship. I am here. We may say like that. प्रिय भाइयों हम हो सकता है कलीसिया में शुरुआत से है हम सोच सकते हैं कि हमें सीनियर हूँ कोई जूनियर है हम ज़्यादा हमें कुछ मिला है तो हम ऐसा कह सकते हैं. Some brothers have come few years back only and they are given importance or prominence in the church some responsibility. I am in the church from the beginning. I am not given any responsibility. कुछ भाई कुछ सालों पहले ही आए कलीसिया में उनको कुछ ज़्यादा अहमियत दिया जा रहा है उनको ज़्यादा जिम्मेदार दिया जा रहा है भाई इतने साल से वो मुझे कुछ इम्पोर्टेंट नहीं दिया जा रहा है. नेक्स्ट वर्स वी रीड 42 एंड हूवर इन द नेम ऑफ अ डिसाइपल्स डिसाइपल गिव्स टू वन ऑफ दिस लिटिल वंस इवन अ कप ऑफ कोल्ड वाटर टू ड्रिंक ट्रूली आई से टू यू ही शैल नॉट लूज हिज रिवॉर्ड. अब 42:42 में देखते हैं कि जो कोई इन छोटों में से एक को मेरा चेला जानकर केवल एक कटोरा ठंडा पानी पिलाए तो फॉलो द लॉर्ड एज अ डिसिपल हाउ मच ही वुड हैव सफर्ड प्रभु का चेला एक चेला बनकर कैसे कितना उसने परिश्रम उठाया होगा. वी रीड इन द सेकंड एपिसोड ऑफ पॉल टू टीमोथे चैप्टर 3 द एंड टाइम्स दैट इज इन द लास्ट डेज इट इज गोइंग टू बी वेरी डिफिकल्ट टू बी अ क्रिश्चियन और डिसिपल ऑफ जीसस. हमने देखा है कि पॉलिस के जो पत्र है दूसरा कोरिंथियों में वहाँ पे वो कहता है कि अंतिम दिन में कैसा तकलीफ के बाद जाना होगा. सी फॉर एग्जांपल वी आर सेव्ड एंड वी आर चाइल्ड वी आर अ स्मॉल चाइल्ड मान लो उदाहरण तौर पर कि हमने बचपन से ही जो है उद्धार पाया जब हम छोटे थे. व्हेन वी आर ब्रॉट अप इन अ क्रिश्चियन फैमिली और अ बिलीवर्स फैमिली वी मे नॉट हैव द चांस ऑफ एंजॉयिंग द वर्ल्ड. तो जब हमने मसीह परिवार में हमने जब जन्म लिया हम मसीह के जीवन में चलते आया तो हमने हो सकता है संसार का हमने मजा मस्ती नहीं किया होगा. बिकॉज अवर पेरेंट्स वर बिलीवर्स इवन दो वी वर नॉट सेव्ड और एक्सेप्टेड द लॉर्ड वी हैव बीन ट्रीटेड एज अ बिलीवर ओनली इन द होम. तो हमारे जो परिवार के जो माता पिता थे वो लोग विश्वासी होने के बावजूद उनको एक विश्वासी के अनुसार मैंने ही माना जाता था. दे वर रिफ्यूज्ड टू डू सर्टेन थिंग्स इवन दो वी वर नॉट सेव्ड एज लाइक द वर्ल्ड पीपल. तो संसार के लोगों के समान उन्हें उद्धार नहीं पाया होगा फिर भी उनको वो लोग नकारते थे संसार की चीज़ों को. एनीवे वी एक्सेप्टेड द लॉर्ड एंड वी हैव बीन इन द चर्च फ्रॉम द चाइल्डहुड फिर भी हमने मसीह को अपनाया है हम कलीसिया में बचपन से आए हैं. नाउ यू आर सिंस ए डिसिपल ऑफ जीसस क्राइस्ट अभी जब हम मसीह के यीशु मसीह के चेले बने हैं सो यू नो हाउ मच इट इज डिफिकल्ट टू बी ए डिसिपल ऑफ जीसस टू फॉलो द लॉर्ड फ्रॉम द चाइल्डहुड टू बी व्हेन यू आर यूथ एंड नाउ यू मे बी ओल्डर. तो आपको पता होगा कि कितना तकलीफ है कितना कठिन होता है जब मसीह का पीछा करना होता है एक चेला बनकर. नाउ ए पर्सन इज सेव्ड फ्यू इयर्स बैक एंड ही हैव बीन एंजॉयिंग ऑल द वर्ल्ड एंड नाउ ही वाज सेव्ड एंड कम टू द लॉर्ड एंड इन द चर्च आल्सो. अभी एक व्यक्ति संसार का पूरा मौज मस्ती करने के बाद वो मसीह में आया है और वो उद्धार पा लिया है एंड सम टाइम्स ही इज ट्रीटेड इक्वल और कभी कभी उसको बाकी लोगों के समान एकदम बराबर बनाया जा रहा है. तो सम टाइम्स ही इज फर्स्ट दिस इज द फर्स्ट प्लेस आल्सो कभी कभी उसको बाकी लोगों से पहला स्थान मिल रहा है. तो भी सो व्हाट वुड बी आवर मेंटालिटी तो हमारा जो है मनोवृत्ति हमारा सोच विचार कैसा होना चाहिए. इट इज ऑलवेज गुड टू अप्लाई द बाइबल एंड मैसेजेस टू आवर ओन लाइफ. ये हमेशा भला होता है कि बाइबल और जो मैसेजेस है उसको हमारे जीवन में हमें लागू करना चाहिए. अदर इट टू बी इंक्रीज योर नॉलेज एंड हिस्ट्री या तो वो क्या होगा कि हमारा जो ज्ञान बढ़ते रहेगा हमारा इतिहास बढ़ते रहेगा. इट विल टर्न टू बी सम इंटरेस्टिंग स्टोरी कुछ
तो हमें नम्र होना चाहिए उतना कि प्रभु जो हमें कहना चाह रहे हैं उसको अपना ले. Not in the church only, but also in the world also. सिर्फ कलीसिया में ही नहीं हमें संसार में भी वैसे हमको अपना लेना है. What our efforts are like, we can pray to the Lord to remove or correct it, and unless the Lord permits it, it cannot come to us. तो हम प्रभु से मांग सकते हैं कि हमें सुधार है. जब हम प्रभु के पास नहीं आएंगे तब हमें सुधारना नहीं मिलेगा. After my sharing, one brother was speaking to me. मेरे वचन बांटने के बाद एक भाई मुझसे बात कर रहे थे अभी. That brother was telling, brother, it was very good to me, but these things were we myself and my wife were discussing about this. तो वो बता रहा था कि बहुत अच्छा है मेरे लिए और ये सब जो बातें हैं उसके बारे में मैं अपनी पत्नी से बात कर रहा था. इस वर्किंग इन अ कॉलेज. उसकी जो पत्नी है वो एक कॉलेज में काम करती है. सी से एमएससी एमएड एमफिल. और वो एक एमएससी एमएड किया हुआ है उसने. सी वाज वंस अ प्रिंसिपल इन अ प्राइवेट स्कूल. वो एक बात जो है वो एक प्राइवेट स्कूल में एक प्रिंसिपल के ऑफिस में थी. She had that experience also, and now she is working in a some other college. तो उसके लिए उसका बस वो अनुभव भी था और अभी वो दूसरे कॉलेज में काम कर रही है. She was paid only 10,000 rupees when started joining the institution. जब उसने वो इंस्टीट्यूशन स्टार्ट किया था ज्वाइन करना तभी उसको सिर्फ 10,000 मिलते थे. After few years, another woman joined that institution. कुछ साल के बाद एक दूसरी स्त्री जो है वहाँ पे उसके इंस्टीट्यूट में ज्वाइन की. She was less qualified and less experienced. उसके पास कम पढ़ाई की है तो उसने और कम अनुभव था. She was paid 6,000 rupees at the time. और उसको 6,000 मिलते थे और उस पदार्थ में वो ज्वाइन की उसने. After 3 years, कुछ सालों बाद, the first woman's experience has gone up to 15 years total. Other, including other institutions experience also. जो पहली स्त्री थी उसको अराउंड 15 साल का एक्सपीरियंस हो गया था. Now she was given increment and her salary was increased to 12,000. और अभी उसको एक्सपीरियंस ज़्यादा मिल गया था, उसका पगार भी 12,000 हो गया था. But for that junior who has joined recently, now she was given 15,000 rupees. लेकिन फिर वो जो जूनियर थी जो बाद में ज्वाइन की जिसको 6,000 मिलता था अभी उसको 15,000 मिल रहा है. सी जूनियर लेस एक्सपीरियंस एंड लेस क्वालिफाइड. वो उससे कम एक्सपीरियंस वाली है, उससे जूनियर है और फिर भी उसको कम मिल रहा है. सी कुड नॉट डाइजेस्ट इट. वो उस बात को जो है वो हजम नहीं कर पा रही थी. सी वाज ऑफ कोर्स द मैनेजमेंट आल्सो इज नोट टू दैट. अब ये साधारण सी बात है कि जो मैनेजमेंट है उनको बराबर से पता है ये सब चीज. हर हस्बैंड इज वर्किंग इन अनदर इंस्टीट्यूट ऑफ द सेम मैनेजमेंट. उसका जो पति है वो सेम वही मैनेजमेंट के दूसरे इंस्टीट्यूशन में काम करता है. ही इज वेल पेड और वो भी अच्छा उसको मिलता है पगार. सो ही इज नॉट लेस इंटेलिजेंट और लेस क्वालिफाइड. ऐसा नहीं है कि वो कम होशियार है या कम उसको पढ़ाई है उसका. They were telling that your children are given free education, so we don't get married. Their children studying in the same institute are given some concession. तो ऐसा भी था कि उसके जो छोटे बच्चों के बच्चे जो वही स्कूल में पढ़ते थे उनको कुछ फीस में थोड़ा माफ़ी मिले और कम फीस भरना पड़े. सो हर सैलरी इज नॉट इंक्रीज एज एक्सपेक्टेड. तो उसका जो सैलरी है उसका पगार जो है उसने उसने उम्मीद रखा था उसको उतना नहीं मिल रहा था. सो सी इज एक्सपेक्टिंग एटलीस्ट दैट 15,000 कैन बी गिवन. वो इतना तो उम्मीद रख रही थी कि एटलीस्ट उसको बाकी जो जूनियर है उससे इतना 15 तो मिले उसको पगार. दिस वुमन के जॉइन ड्यूटी later and I joined the earlier. My experience is more, my qualification is more, and I am less paid. ये जो स्त्री है दूसरी मेरे बाद आई है उसको एक्सपीरियंस कम है, उसका पढ़ाई भी कम है और उससे भी कम पगार मुझे मिल रहा है. बट द मैनेजमेंट फील्स योर चिल्ड्रन आर गिवन सम फ्री एजुकेशन कंसेशन, सो व्हाई डोंट यू एक्सेप्ट इट. तो पति को ऐसा महसूस हो रहा था कि बच्चे जो है उसको कम फीस में उसको पढ़ाई मिल रहा है उनके बच्चों को, तो क्यों तुम उसको अपना रहे हो. सी एक्सेप्टेड इट बट एनी हाउ शी इज नॉट सैटिस्फाइड. उसने वो बात को ग्रहण कर लिया कि उसको ये सब मिल रहा है सुविधा, लेकिन वो सेटिस्फाइड नहीं है, संतुष्ट नहीं अपने अंदर से. दैट ब्रदर वाज टेलिंग मी. वो भाई मुझे कह रहे थे, आई वांट टू शेयर आफ्टर यू. मैं आपके बाद कुछ वचन या कुछ बात करना चाहता हूँ. इन द चर्च व्हेन आई वाज शेयरिंग दिस मैसेज आई डिड नॉट नो एनीथिंग अबाउट देयर पर्सनल प्रॉब्लम्स. तो जब कलीसिया में मैं ये वचन बांट रहा था तो मुझे नहीं पता था उस भाई का ऐसा समस्या में वो जूझ रहे. ही टोल्ड मी वी वर स्पीकिंग अबाउट दिस टुडे.
वो कह रहा था कि हम इसी बारे में जो है बात कर रहे थे आज के दिन. How unrighteous this management is. कितना अधार्मिक ये मैनेजमेंट है. Highly educated and experienced and long experience and they are not considering even equal to that woman. इतना अच्छा पढ़ी लिखी है उच्चा और उतना एक्सपीरियंस भी है फिर भी उसको उसके बराबर भी नहीं माना जा रहा था. So he said, your salary was good, I wanted to follow you, but I could not because in my life I am lacking it. तो वो कह रहा था कि मैं चाहता हूँ कि तो आपका पीछा करो इस बात में लेकिन मेरा जीवन में ये कमी है. Because what my wife feels, it seems to be right to me also. क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि जो मेरी पत्नी महसूस कर रही है वो सही है. So God is permitting it in our lives to know what is in our heart. तो प्रभु जो है वो हमें ऐसा बताता है हमारे हृदय में क्या है उसके अनुभव उसके द्वारा हमें अनुभव लेके आता है. God is letting us to pass through some difficult situations to know what is in our heart. प्रभु हमें कुछ ऐसे कठिन परिश्रम के द्वारा ले जाता है ताकि हमें बताए कि हमारे हृदय में क्या है. And also wants to teach us something. और वो प्रभु चाहता है कि कुछ सीखे इस द्वारा. Because all this wealth, prosperity, status, honor, positions are nothing to do with the heavenly kingdom. क्योंकि ये सारे जो पैसा और ये धन दौलत और ये सारे जो औजार है ये किसी भी स्वर्गीय राज्य के लिए कुछ नहीं है. All these temporal things are for a particular period only. After some time we are going to pass to the heavenly kingdom. ये सारे जो संसार की जो चीजें है ये कुछ समय के लिए है बाकी सब जो है वो अनंत काल के लिए स्वर्ग के राज के लिए होगा. As a disciple of Jesus, if you don't value these things, the heavenly things more and the earthly things, the position, honor, money, everything as nothing, just like Paul said, I treat them as garbage. तो जैसे एक चेले के समान अगर हम स्वर्गीय बातों को ज्यादा अहमियत देंगे स्वर्गीय चीजों को ज्यादा अहमियत देंगे संसार की अहमियत को नहीं. जैसे पौलुस कहता है कि सारे संसार की चीज मेरे लिए कचरे के समान है. Otherwise we will be stand in the kingdom of God. Otherwise we will be stand in the kingdom when we face the judgment. जब हम न्याय के दिन में जब स्वर्गीय राज्य के लिए हम खड़े रहेंगे तो हमें इसे उसको सामना करना होगा इस चीज को. See in Philippians chapter 3 verse 7 and 8 like this. Philippians उसका तीसरा अध्याय उसका सातवां और आठवां वचन देखेंगे हम. But whatever things are gained to me, those things I have counted as loss for the sake of Christ. परंतु जो जो बातें मैंने लाभ की थी उनको मैंने मसीह के कारण हानि समझ लिया है. More than that, I count all things to be loss in view of the surpassing value of knowing Christ Jesus my Lord. वरन मैं अपने प्रभु यीशु मसीह की पहचान की उत्तमता के कारण सब बातों को हानि समझता हूँ. For whom I have suffered the loss of all things. जिस कारण मैंने सब वस्तुओं की हानि उठाई और मैं कूड़ा समझता हूँ. And count them but rubbish. और उन्हें मैं कूड़ा समझता हूँ जिससे मैं मसीह को प्राप्त करूँ. So that I may gain Christ. जिससे मैं मसीह को प्राप्त करूँ. In Hebrews chapter 11:24, we read about Moses. इब्रानियों उसका 11वां अध्याय उसमें 24वें वचन में मूसा के बारे में देखते हैं. इब्रानियों उसका 11वां अध्याय 24वां वचन. Here we read, by faith Moses, when he had grown up, refused to be called the son of Pharaoh's daughter, choosing rather to endure ill treatment with the people of God than to enjoy the passing pleasures of sin. वचन 24 और 25. विश्वासी से मूसा ने सयाना होकर फिरौन की बेटी को पुत्र कहलाने से इनकार किया इसलिए कि उसे पाप में थोड़े दिन के दुख भोगने से परमेश्वर के लोगों के साथ दुख भोगना अधिक उत्तम लगा. Considering the reproach of Christ, greater riches than the treasures of Egypt. उसने मसीह के कारण निंदित होने को मिस्र के भंडार से बड़ा धन समझा. For he was looking to the reward. क्योंकि उसकी आंखें फल पाने की ओर लगी थी. What reward? कौन सा फल? Not the reward we can get from the earthly people. ये वो पुरस्कार या फल नहीं जो हमें संसार के लोगों से मिलता है. But the reward that we get from the law. लेकिन वो फल जो हमें प्रभु की ओर से मिलेगा. So only in this way we can be chosen by the Lord as first. और इसी द्वारा इसी तरीके के द्वारा हम प्रभु के द्वारा चुने जा सकते हैं. So humility, humility, humility. So नम्रता, नम्रता, नम्रता. It's a basic necessity for God's kingdom. नम्रता ही एक प्रभु के स्वर्गीय राज्य के लिए एक बेस है. We can never enter the kingdom of God with our own merits.
हम अपने खुद के कुछ एम कुछ काबिलियत के द्वारा हम प्रभु के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते unless like Paul we consider all things profitable in this world as equal to cabbage जब तक हम मसीह पौलुस के समान संसार की सारी चीजों को हम लाभ नहीं हानि समझते हैं तब तक ऐसा ही होगा he cannot enter the kingdom of God जब तक हम ऐसा नहीं समझेंगे हम प्रभु के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते of course it is difficult we cannot easily transform into this state हम आसानी से इस स्थिति पे हम नहीं आ सकते suppose he resents that job and joins some others who can give him more comfortable salary मान लो उदाहरण पर तुमने काम कहीं काम से रिजाइन डाला और एक अच्छा काम के लिए तुमने ज्वाइन करने देख रहे हो सिमेन हैज टू सफर सम अदर स्पिरिचुअल लॉसेस तो आपको हो सकता है कुछ आत्मिक हानि वहां पे झेलना हो सकता है सो इन सम केसेस ब्रदर्स आई हैव लिसन आई हैव हियर फ्रॉम अदर ब्रदर्स दैट आई कैन गेट मोर मनी इफ आई गो अब्रॉड आई कैन गेट मोर मनी इफ आई डू दैट बिजनेस दैट द अदर पर्सन इज डूइंग बट आई विल सफर लॉस इन माय सोल काफी बार मैंने कुछ भाइयों को सुनते हुए देखा है मैं ज्यादा पैसे कमा सकता हूँ अब्रॉड जाने के बाद जाऊंगा तो मैं ज्यादा पैसे कमा सकता हूँ ऐसे जगह पे पहुंचूंगा ऐसे काम पकड़ूंगा तो लेकिन वो मेरे आत्मिक चीज आत्मिक के लिए मेरे लिए वो हानि होगा इन मार्क चैप्टर 8:36 वी रीड व्हाट डस इट प्रॉफिट अ मैन टू गेन द होल वर्ल्ड एंड फॉरफीट हिज सोल मरकुस उसके 8:36 मरकुस उसके 8वां अध्याय में देखते हैं उसके 24-36 वचन में वहां पे वचन कहता है कि यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानि होता है तो उसे क्या लाभ होगा सो वन क्वालिफिकेशन इज यू मस्ट कंसीडर द किंगडम ऑफ गॉड मोर वर्थियर देन एनीथिंग एल्स इन दिस वर्ल्ड ए पोजीशन ऑनर मनी रिचेस ड्यूटी एवरीथिंग एल्स तो एक बात है कि हमें स्वर्गीय राज्य को सबसे ज्यादा अहमियत देना चाहिए संसार के हर एक पैसा धन दौलत औहदा सबसे ऊपर मोसेस वाज कंसीडरिंग टू बी कॉल्ड विद दैट से पोजीशन कॉल्ड द सन ऑफ ए क्वीन दैट्स व्हाट प्लस व्हेन कंपेयर्ड टू सफरिंग लॉस हिल ट्रीटमेंट विद द पीपल ऑफ गॉड तो मूसा जो है वो फिरौन की पुत्र कहलाने से वो जो है वो एकदम हानि समझ रहा था अब इस मिस्र देश के लोगों के साथ जो है इजरायली लोगों के साथ वो दुख उठाना बेहतर समझा उसने मोसे वाज एक्चुअली सन ऑफ अ स्लेव इन इजिप्ट मूसा देखा जाए तो वो एक मिस्र देश में जो गुलाम है उसका एक पुत्र है हाउ ही इज ब्रॉट अप इन द किंग्स पैलेस कैसे वो एक राजा के जगह पे जो है वो उसका बड़ा बढ़ोतरी हुआ नाउ ही हैज अ स्टेटस ऑफ अ सन ऑफ अ क्वीन अभी उसके पास एक बड़ा है अ प्रिंसेस वो फिरौन की जो बेटी है उसका पुत्र कहलाने का उसके पास एक पद आ गया था इफ ही इज लविंग द स्टेटस और ऑनर दैट कम्स फ्रॉम ऑल द पीपल ऑफ द कंट्री ही वुड हैव स्टेड देयर बट अगर उसने वो जो पद है वो जो ओहदा उसको मिला था राजा की पुत्र की बेटी कहना बेटा कहने से वो सब उसको अगर अच्छा लगता तो वहां पे उसके लिए आदर मिलता था उसको ही वुड हैव एंजॉयड द कंफर्ट ब्रीथ इन प्लेसेस एंड enjoyed the honor and status of being called the princess, son of a princess. तो उसने वहाँ पर रहकर हो सकता है वहाँ का जो पद है जो एक राजा के बेटा कहने के पद है उसको और ऐशो आराम में वो जी सकता था वहाँ पे but in his heart it is not worthy rather to be called the son of a slave who is the son of God that is means people of God तो उसने अपने आप को इस लायक नहीं समझा और उसने ये चुना बेहतर समझा कि एक गुलाम का पुत्र कहलाने से बेहतर समझा या परमेश्वर का पुत्र कहलाने से बेहतर समझा दैट इज द वैल्यू सिस्टम दैट इज एक्सेप्टेड इन हार्ट साइड तो ये जो अहमियत देने का जो उसका सिस्टम था वो प्रभु के लिए जो ग्रहण किया उसने व्हिच वन वी वैल्यू मोर हम किस चीज को ज्यादा अहमियत देते हैं द हॉनर एंड ग्लोरी दैट कम्स फ्रॉम द पीपल ऑफ दिस ईयर जो महिमा और आदर इस संसार के लोगों से आता है उसको हमें देते हैं द प्रॉफिट दैट कम्स फ्रॉम मनी एंड द मटेरियल थिंग्स वो जो फायदा या जो लाभ हमें मिलता है पैसा या संसार की चीजों से मिलता है आर वी एक्सेप्टेड बाय द लॉर्ड या फिर मैं प्रभु के द्वारा ग्रहण किया जाना चाहिए वो सो गॉड इज लुकिंग इनटू आवर हार्ट तो प्रभु हमारे हृदय को देखता है सो इन द आउटसाइड वी कैन से मेनी थिंग्स बाहरी हृदय से हम बहुत कुछ कह सकते हैं गॉड इज नॉट डिसीव बाय दैट प्रभु उससे धोखा नहीं खा सकता He can claim anything. हम कुछ भी बोल सकते हैं
But the Lord is looking into our heart. लेकिन प्रभु हमारे हृदय को देखता है. Actually, whether we give before God, value heavenly things or worldly things, He is looking into our heart. तो सही में हम प्रभु के अहमियत देते हैं, स्वर्ग के राज को अहमियत देते हैं, जब प्रभु उस हृदय को देखता है. On that basis only He is choosing people. उसको देखने की वजह से ही वो लोगों को चुनता है. So let me say, dear brothers and sisters, let us not claim seniority by age or by birth or being a member of the church for a longer time or live there as a Christian for a longer time or whatever sacrifice you have done or whatever work you have done or whatever any qualification merit, whatever it is, obviously, or in the church as well. तो अब मैं ये कहना चाहूँगा कि कोई भी ऐसा नहीं समझे कि मेरा एज या मेरा एक्सपीरियंस या काफ़ी साल से कलीसिया में आ रहा हूँ या मेरा कुछ ज़्यादा पढ़ाई है, उसके द्वारा कोई अपने आप को अहमियत ना दे, कोई सीनियर नहीं समझे. स्टार्ट ऑन द बेसिस ऑफ गिफ्ट्स आल्सो. कुछ भी उपहार जो तुम्हें मिला है उसके बेस पे भी तुम अपने आप को अहमियत मत दो. सी इन मैथ्यू चैप्टर 7 वर्स 21-22 वी रीड दैट मेनी पीपल कॉलिंग लॉर्ड लॉर्ड वी हैव प्रोफेसिंग इन देयर नेम एंड दे हैव डन सम मिरेकल्स एंड from the evil spirits and all that. तो मतलब 7:21-22 में वचन के लोग आते कहते हैं कि प्रभु प्रभु मैंने तुम्हारे नाम पे इतने चमत्कार किए, इतने सारे कार्य किए, तो वो सब प्रभु कहता है कि तुम्हें नहीं जानता. They have done miracles and exercised the gifts and they were done that all in the name of Jesus. तो उन्होंने ये सब चिन्ह चमत्कार किए, इतना प्रचार किया, उन्होंने यीशु मसीह के नाम से ही किए. They claim they have glorified God or done something in the name of Jesus. उन्होंने प्रभु के नाम को महिमा को लाने के लिए उन्होंने वो कार्य किया. But the Lord has not acknowledged them. लेकिन प्रभु ने उनको मतलब अपनाया नहीं. He said, I don't know you. उसने कहा मैं तुम्हें नहीं जानता. So here we must think, how can Jesus say that he doesn't know them? तो हम यहाँ पे देखते हैं कि कैसे यीशु मसीह कह सकता है कि मैं तुम्हें नहीं जानता. He knows them. वो उन्हें जानता है. That word no here is using in a different sense. लेकिन वो ऐसा अलग तरीके से वो उनको कह रहा है कि तुम्हें नहीं जानता. Jesus is saying that they are evil people, wicked people. यीशु मसीह कह रहा है कि वो दुष्ट लोग हैं, एकदम बुराई करने वाले लोग हैं. Without knowing them, how can he say they are wicked? तो उनको जाने बगैर कैसे मसीह कह सकता है कि तुम दुष्ट हो? He knows everything. उसको सब कुछ पता है. But he says, I have no relationship with you. लेकिन वो इस तरीके से कह रहा है कि मैं तुम्हारे साथ कोई रिश्ता नहीं रखता. You are not listening to my voice. तुमने मेरा आवाज़ तो नहीं सुना कभी. You valued many things and you also you said you know me and you use my name. तुमने संसार के बहुत चीज़ों को अहमियत दिया और तुमने मेरा नाम भी बहुत बार लिया. In one translation of the Bible revealed that you used my name to make yourself important. तो एक बाइबल के ट्रांसलेशन में ऐसा कहा है कि तुमने मेरा नाम का इस्तेमाल किया ताकि तुमको अहमियत मिले. Sometimes Christians ministers use the name of Jesus to increase their purse. काफ़ी बार मसीह में जो लोग हैं उन लोग बस यीशु मसीह का नाम इस्तेमाल करते हैं अपना पैसा को और बढ़ाने के लिए. They will ask money in the name of Jesus. उन लोग यीशु मसीह के नाम से पैसा मांगते हैं. Here they are using the name of Jesus to increase their income to make them popular. और लोग यीशु मसीह का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं अपना पैसा और बढ़ाने के लिए और अपने आप को और मशहूर बनाने के लिए. So we can criticize others. What is our condition? हम दूसरे के ऊपर दोष लगा सकते हैं, हमारा स्थिति क्या है? Are we really following the Lord in our heart, inside? क्या हम सच में प्रभु यीशु मसीह का पीछा कर रहे हैं अपने हृदय में? Okay, then another thing, that when I was reading the verse from Matthew chapter 22:14, मत्ती उसके 20 उसके 14 अध्याय में हम देखते हैं. Here also we read Jesus saying something about the kingdom of heaven during verse 2. तो यहाँ पे भी हम देखते हैं वचन मत्ती उसके 20 अध्याय में 22 अध्याय में उसके वचन chapter 22 verse 2. The kingdom of heaven may be compared to a king who gave a wedding feast for his son. मत्ती उसके 22 अध्याय में 2 में देखते हैं स्वर्ग का राज्य उस राजा के समान है जिसने अपने पुत्र का विवाह किया. And he set out his slaves to count those who had been invited to the wedding feast, and they were unwilling to come. और उसने अपने दासों को भेजा कि निमंत्रित लोगों को वो विवाह के भोज में बुलाए, परंतु उन्होंने आना न चाहा. So in this, if we study the historical background of this country, that is the Jewish people, they have a custom to invite people first
एंड देन आल्सो फॉर द सेकंड टाइम. तो हम देखते हैं यहूदी लोगों का एक रिवाज है कि वो लोगों के पास उन लोग जब विवाह होता है तो उन लोग बुलाने बुलाते हैं भोज के लिए पहली बार, उसके बाद फिर से बुलाते हैं दूसरी बार. फर्स्ट दे विल गिव इनविटेशन, दैट मींस दे विल कॉल देम पर्सनली एंड कम द हेड्स एंड दे विल अरेंज द वेडिंग फीस ऑन द आइटम्स एंड देन दे विल सेंड अ सेकंड इनविटेशन टू कम, द थिंग्स आर रेडी, यू कम एंड द फीस टू दिस. तो पहली बार वो लोग बुलाते हैं एक व्यक्तिगत रूप में जाकर और उन लोग काम रखते हैं क्या क्या अरेंजमेंट करना वगैरह, उसके बाद फिर से दूसरी बार उन लोग वापस बुलाते हैं. सो एज पर द कस्टम दिस मैन हैज सेंट आउट हिज स्लेव्स टू कॉल दोस हु हैड बीन इनवाइटेड टू द वेडिंग फीस्ट. तो यहां पर हम ध्यान देते हैं कि उसने अपने दासों को भेजा कि निमंत्रित लोगों को, दे वर अनविलिंग, और उनको आना नहीं चाहा, उनको नहीं आना था. अगेन ही सेंट आउट अदर स्लेव्स, दैट इज थर्ड इनविटेशन आल्सो ही हैज गिवन. तो पहला हो गया निमंत्रित, दूसरा हो गया, अभी तीसरे बार वो कह रहा है, फिर उसने अपने दासों को यह कहकर भेजा निमंत्रित लोगों से कहो. बट दे पेड नो अटेंशन एंड वेंट देयर वे ऑन टू हिज ओन फार्म अनदर हिज बिजनेस. और उन्होंने फिर से उस पर ध्यान नहीं दिया और लोग अपने ही काम में लग गए. एंड द रेस्ट सीज हिज स्लेव्स एंड मिस्ट्रीटेड देम एंड किल्ड देम. वर्स 6, तो वचन 6 में देखते अन्य लोगों ने जो बच रहे थे उसको दासों को पकड़कर उनका अनादर किया और मार डाला. So here what we see is they were called and all of them neglected and rebelled against him. तो हम देखते हैं कि उनको जब बुलाया गया था फिर से तो उन्होंने उनको नकार दिया और उनको मार भी डाला. He refers to the people of Israel. They were the people who were called first to for the feast. तो हम ध्यान देते हैं कि इज़राइल लोगों को पहले बुलाया गया था उस भोज के लिए. So they rejected and mistreated him. उन्होंने उस आना ना चाहा निमंत्रित में और उनको गलत तरीके से बर्ताव किया. So then verse 8 we read, then he said to his slaves, the wedding is ready but those who are invited were not worthy. वचन 8 में कहता है कि उसने फिर से अपने दासों को कहा विवाह का भोज तैयार है परंतु निमंत्रित लोग योग्य नहीं ठहरे. Go therefore to the main highways and as many as you find there invite to the wedding feast. इसलिए चौराहों पर जाओ और जितने लोग तुम्हें मिले सबको विवाह के भोज में बुला जाओ. Those slaves went out into the streets and gathered together all they found both evil and good and the wedding hall was filled with dinner guests. फिर दसवें में देखते हैं कि अतः उन दासों ने सड़कों पर जाकर क्या बुरे क्या भले जितने मिले सबको इकट्ठा किया और विवाह के घर अतिथियों से भर गए. So now who are all they invited? तो यहाँ पर कौन ऐसे लोग हैं जिनको निमंत्रित किया बुलाया गया है? Both evil and good. भले लोग भी हैं बुरे लोग भी हैं. So all are equally invited. सबको एक समान बुलाया गया है. नो डिस्टिंक्शन ऑन द बेसिस ऑफ दैट पर्सनल मेरिट. किसी भी व्यक्ति को किसी भी तरीके से जो है अलग तरीके से नहीं बर्ताव किया गया. दैट दे आर राइटियस पीपल और अनराइटियस पीपल नो मैटर गॉड कॉल्ड देम. भले वो लोग धार्मिक है ना धार्मिक है प्रभु ने कोई फर्क नहीं देखा उन्होंने बुलाया. बट इट इज आल्सो कस्टमरी फॉर देम टू प्रोवाइड वेडिंग क्लॉथ्स एट द एंट्रेंस ऑफ द गेट. If there is a feast is going on inside a hall at the entrance of the gate, they will be giving some new wedding dress which they have to. So यहाँ पर हम देखते हैं कि उनको जो है जो बुलाए गए थे जो लोग थे उनको बुलाए गए थे उनको वेडिंग का जो शादी का जो गेट है वहाँ पर उनको नया कपड़ा मिल रहा था. It is free. The only people who are invited and coming into the hall will be given at the entrance of the gate a new cloth which they have to wear. तो जो कोई भी वहाँ पर बुलाए गए थे जो लोग थे उनको सबको फ्री में मुफ्त में उनको कपड़े मिल रहे थे नए कपड़े. इन आवर प्लेस देयर इज अ कस्टम व्हेन वी आर इनवाइटिंग द क्लोज रिलेटिव्स से वी विल परचेस न्यू क्लॉथ्स फॉर देम एंड वी विल प्रोवाइड टू इट आवर रिलेटिव्स क्लोज रिलेटिव्स वी विल गिव इन अ वेडिंग ड्रेस. तो हमारे इसमें भी अभी भी ऐसा काफ़ी रीति रिवाज होता है कि जब हम किसी का शादी या फंक्शन रखते हैं तो हम करीबी रिश्ते वालों को कपड़ा देते हैं नया कपड़ा पहनते. इन सम प्लेस आई हैव सीन दिस बेबीज विल बी ड्रेस्ड इन द गिवन यूनिफॉर्म न्यू क्लॉथ्स टू अकंपनी द ब्राइड एज अ ब्राइड ग्रूम. तो हम मैंने भी काफ़ी जगह पे देखा है हमारे यहाँ पे भी कि जब शादी होता है तो जो पति या पत्नी के साथ दूल्हा दुल्हन के साथ में छोटे लोगों को नए कपड़े के साथ उनको बिठाया जाता है. सो इट वॉज कस्टमरी फॉर देम टू प्रोवाइड न्यू क्लॉथ्स एंड एंट्रेंस ऑफ द गेट फॉर ऑल द गेस्ट्स. तो ये एक रीति रिवाज था कि जो कोई भी वहां पर आ रहा है शादी में उनको गेट पे ही नए कपड़े मिल रहे थे. ओके बट व्हेन द किंग केम इन वर्स 11 इट इज इट टू लुक ओवर द डिनर गेस्ट ही सॉ अ मैन दैट वाज नॉट ड्रेस्ड इन वेडिंग क्लॉथ्स. जब 11 में देखते हैं कि जब राजा अतिथियों को देखते हैं
भीतर आया तो उसने वहां एक मनुष्य को देखा जो विवाह का वस्त्र नहीं पहने था. And he said to him, friend, how did you come in here without wedding clothes? And the man was speechless. और फिर उसने कहा, उसने उससे पूछा, हे मित्र, तू विवाह का वस्त्र पहने बिना यहाँ क्यों आया है? उसका मुंह बंद हो गया. He would not say anything. वो कुछ नहीं कह रहा था. Why he was without the wedding dress? क्यों वो बिना वस्त्र, शादी के वस्त्र के बिना वो कपड़े पहना आया? If he has climbed up, not passing through the gate, he cannot receive that. अगर उसने गेट को पास किए बिना उसने तुरंत उछाल चलान मारकर वो एंट्री कर गया तो उसे कपड़े नहीं मिले होंगे. But it is not logically right because everyone is invited. Anyone, evil or good, everyone is permitted. There is no need for him to climb up and come into that hall. लेकिन वहाँ पर उसको वहाँ चलान मारकर उसको आने की जरूरत नहीं क्योंकि जो कोई भी थे भले बुरे सबको वहाँ पर कपड़े मिल रहा था. There is any restriction, then you can say that somebody would have climbed up and jumped. तो ऐसा कोई वहाँ पे रेस्ट्रिक्शन नहीं था, यहाँ पे कोई बंदिश नहीं था कि जो कोई भी चालान मार के आएगा उसको कपड़े नहीं मिलेंगे. बट हियर एवरीवन हु इज अ राइट इवन आर गुड एवरीवन इज इनवाइटेड सो ही वुड हैव कम टू द वे ओनली कम टू द एंट्रेंस गेट ओनली. तो यहाँ पे तो भले हो या बुरे हो हर कोई व्यक्ति को वहाँ पे नए कपड़े मिल रहे थे जो कोई भी आ रहा था. सो ही वुड हैव बीन ऑफर्ड अ वेडिंग ड्रेस. तो उसको एक शादी का कपड़ा दिया गया हो सकता है. बट दैट टू फ्री वो भी उसको मुफ्त में मिल रहा था. बट He was not wearing that dress. लेकिन वो कपड़े वो नहीं पहन रहा था. He was unwilling to wear. It shows that he was unwilling. He was neglecting the dress. वो इच्छा नहीं रख रहा था कि उस कपड़े को वो पहने. वो उस कपड़े को पहनने के लिए कम हल्के रीति से ले रहा था. I think he would have thought that my dress is better than this wedding dress. What wedding dress this is? मुझे लगता है मुझे लगता है उसने ऐसा सोचा होगा कि मेरा कपड़ा जो मैं पहना वो शादी के कपड़े से भी बेहतर है, अच्छा है. Or he would have thought that what is going to make it we can address anything else. No, who is going to find all this and check anybody? No one is will be checking this. तो वो सोचा होगा कि क्या फर्क पड़ता है कपड़े नए पहनो या जो भी कौन आके मुझे देखने वाला है कौन मुझे चेक करने वाला है. तो ये neglected wearing that dress. तो उसने वो कपड़े पहनने को एकदम नकार दिया. वो नहीं पहना उसने इच्छा नहीं रखा. So just like that in our churches also there are people who are found in the church meetings and they don't wear the righteousness of Jesus which is freely offered. तो आज भी हम देखते हैं हमारे कलीसियाओं में भी ऐसा है कि जो धार्मिकता जो प्रभु यीशु मसीह का है वो हम लोग पहने नहीं है जो एकदम मुफ्त में मिला है. So whatever sin or wickedness they have done in their past God is ready to forgive and give his son's righteousness. तो जो जो कोई भी पाप उन्होंने किया होगा अपने जीवन में पिछले दिनों में यीशु मसीह तैयार है और उनका पुत्र का जो धार्मिकता है वो उनको दे रहा है. एंड दिस सर्विस इज फ्री आल्सो. और ये जो उद्धार है ये एकदम मुफ्त में भी मिल रहा है. बट इवन दो लेकिन फिर भी ही इज नॉट विलिंग टू वेयर दैट. वो इच्छा ही नहीं रख रहा है कि वो धार्मिकता को पहने. सम टाइम्स व्हेन थिंग्स आर ऑफर्ड फ्रीली पीपल ट्रीट इट एज अ गार्बेज. काफी बार ऐसा होता है जब फ्री में कुछ मिलता है तो लोग जो है उसको एकदम कचरे के समान बर्ताव करते हैं. तो मैंने सुना है गिडियोन जो एसोसिएशन है वो लोग बहुत सारे स्कूल अस्पताल वगैरह में वो लोग फ्री में बाइबल और बहुत सारे किताबें उन लोग बांटते हैं. सब प्लेसेस आर हियर दैट पीपल आर टेयरिंग दैट एंड थ्रोइंग इट ऑन द स्ट्रीट्स एंड समटाइम्स दे पुट इट इन द वेस्ट बिन. मैंने ऐसा भी सुना है कुछ लोग जो है बाइबल को एक किताब को लेते हैं वो लोग फाड़ देते हैं और कचरे वगैरह में फेंक देते हैं. Sometimes when you go to the stalls they use these Bible pages to fold the snacks and all that. मैंने ऐसा भी सुना है कि कुछ लोग जो है बाइबल का जो पेपर्स वगैरह जो रहते हैं वचन के वो उन लोग स्टॉल वगैरह में इस्तेमाल करते हैं कुछ स्नैक्स वैक्स बांटने के लिए. It is word of God. ये प्रभु का वचन है. But they are not valuing. लेकिन उन लोग उसको वो अहमियत नहीं दे रहे. Then it is a useless paper. उनके नजर में वो एकदम फिजूल है उनके लिए कुछ अहमियत नहीं रखता. So they neglect it. तो उन्होंने उसको एकदम नकार दिया. So everyone is called. सबको बुलाया गया है. Everyone is offered the righteousness of God, the salvation free. हर व्यक्ति को प्रभु यीशु मसीह का धार्मिकता एकदम फ्री में मिला है. They are ready to come inside the church. वो लोग तैयार है कलीसिया में आने के लिए. And want to eat the feast, enjoy the feast. और जो भोजन है उसको भी वो लोग मजे से खाने के लिए वो लोग तैयार है. But not ready to take
the garment offered by the Lord Jesus, the free righteousness by faith. लेकिन वो लोग इसके लिए तैयार नहीं है कि जो यीशु मसीह का जो धार्मिकता है उनको जो फ्री में मिल रहा है वो लोग नहीं ले रहे। So the king said into the servants, bind him hand and foot and throw him into the outer darkness. फिर वचन 13 में देखते हैं कि राजा ने कहा, तब राजा ने सेवकों से कहा, इसके हाथ पांव बांध कर उसे बाहर अंधेरे में डाल दो। In that place there will be weeping and gnashing of teeth. वहां पर रोना और दांत पीसना होगा। For many are called, but few are chosen. क्योंकि बुलाए गए बहुत है परंतु चुने हुए थोड़े हैं। See in that Bible we have seen that the kingdom of heaven every person is called and they were accepted the call. तो यहाँ पर हम इस दूसरा में देखते हैं कि प्रभु के राज्य में सबको बुलाया गया था, सब लोग ने इनको ग्रहण किया गया था। Some are chosen because they were the humble mindset of being a slave. कुछ लोगों को चुने गए थे क्योंकि उन लोगों के अंदर एक नम्रता का एक सोच विचार था। The others mindset was something valuable or the world also they wanted. पिछले दुष्टान में उनको दूसरे लोग जो थे ऐसे जो दूसरे चीजें भी उनको चाहिए थे और उन्होंने संसार की चीजों को ज्यादा अहमियत दिया। There also the Lord has chosen people based on the humble mentality. वहाँ पर भी प्रभु ने उनको ऐसे चुना उनका जो नम्रता का जो सोच विचार है उसको रख के। Here also we see, so the salvation is freely offered to people and open to all. यहाँ पर हम देखते हैं कि जो उद्धार है वो सबको फ्री में मिल रहा है और सबके लिए खुला हुआ है। He has accepted the call, but not ready to wear the righteousness of Jesus. उसने उस बुलावट को जो है ग्रहण कर लिया, लेकिन वो तैयार नहीं है कि यीशु मसीह का धार्मिकता वो पहने। So when we are accepted in the church, तो जब हम कलीसिया में अपनाए जाते हैं, we should not feel that we are accepted by the Lord. तो हमको ऐसा नहीं महसूस होना चाहिए कि हम प्रभु के द्वारा अपनाए गए हैं। So acceptance by people is different from acceptance by God. तो प्रभु के लोगों के द्वारा अपनाया जाना अलग है, प्रभु के द्वारा ग्रहण किया जाना बहुत अलग है। So the church can be God-minded to keep the people inside. तो एक कलीसिया जो है वो बड़ा विचार रखता होगा कि जो लोग हैं उनको अपने अंदर रखे। But it doesn't mean that the Lord will accept us in the day of judgment. तो इसका मतलब ये नहीं है कि प्रभु उनको जो है अपना लेगा न्याय के दिन में। So those who are sitting in the church and listening and attending meetings and conferences will ensure that the Lord will accept us. तो जो लोग भी कलीसिया में बैठे हैं मीटिंग अटेंड करते हैं उनको ये जानना जरूरी है कि प्रभु उनको ग्रहण करने चाहिए। See, we are not accepted by our merits. हम अपने खुद के कुछ काबिलियत के द्वारा अपनाए गए नहीं है। So actually, the Lord is choosing the people, those who are neglected by the world. तो देखा जाए तो प्रभु जो संसार के लोगों ने जिनको नकार दिया है प्रभु उनको चुन रहा है। In 2 Corinthians 6 verse 2 we read that 2 Corinthians chapter 6 दूसरा कुरिन्थियों उसके छठवें अध्याय में हम देखते हैं from verse 2 we read like this दूसरा कुरिन्थियों उसका छठवां अध्याय see Now is the acceptable time. Before, now is the day of salvation. Second. Now, yeah, 2 Corinthians chapter 6, verse 2. क्योंकि वो तो कहता है, अपनी प्रसन्नता के समय मैंने तेरी सुन ली और उद्धार के दिन मैं तेरी सहायता की। So this open invitation is there for all people, but they have to make use of that. तो हम सभी को एक न्योता दिया गया है, तो हम सबको अपनाना है। See, 1 Corinthians chapter 1, 1 Corinthians chapter 1, verse 26 onwards, please see. पहला कुरिन्थियों उसका पहला अध्याय उसके 26 से हम देखते हैं। 26 for consider your calling, brethren, that there were not many wise according to the flesh, not many mighty, not many noble. But God has chosen the foolish things of the world to shame the wise, and God has chosen the weak things of the world to shame the things which are strong. वचन 26 है, हे भाइयों अपने बुलाए जाने को तो सोचो कि न शरीर के अनुसार बहुत ज्ञानवान और न बहुत सामर्थी और न बहुत कुलीन बुलाए गए, परंतु परमेश्वर ने जगत के मूर्खों को चुन लिया है कि ज्ञानवानों को लज्जित करे, और परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लज्जित करे। And the base things of the world and the despised God has chosen the things that are not, so that He may nullify the things that are.
और परमेश्वर ने जगत के नीचों और तुच्छों को वरन जो है भी नहीं उनको भी चुन लिया है कि उनको उन्हें जो है व्यर्थ ठहराए सो दैट नो मैन मे बोस्ट बिफोर गॉड ताकि कोई प्राणी परमेश्वर के सामने घमंड न करने पाए सी इन द फर्स्ट पैराबल इटसेल्फ वी रीड दैट द लॉर्ड हैज चोसन सर्टेन पीपल नॉट बेस्ड ऑन एनी मेरिट पहले दृष्टांत में देखा कि प्रभु ने कुछ लोगों को चुना है उनके खुद के काबिलियत की वजह से नहीं हियर वी सी दैट गॉड हैज चोसन द फूलिश पीपल यहां पे हम देखते हैं कि प्रभु ने मूर्खों को चुन लिया है एंड आल्सो ही हैज चोसन द वीक पीपल ऑफ दिस वर्ल्ड और उन्होंने जो बलहीन लोग हैं जो बलवंत नहीं है उनको चुन लिया है एंड आल्सो ही हैज चोसन द डिस्पाइज्ड डिस्पाइज्ड और जो ऐसे लोग जो तुच्छ जाने जाते हैं उनको भी चुन लिया है सो दैट नो मैन मे बोस्ट बिफोर गॉड ताकि कोई भी व्यक्ति कोई भी प्राणी परमेश्वर के सामने घमंड करे सो वी वांट होवर इट मे बी वेदर वी आर यूज्ड बाय गॉड नॉट वी आर नथिंग टू बोस्ट बिफोर गॉड तो हम कितने भी अमीर हो गरीब हो क्या हम प्रभु के सामने जो है हम कुछ भी नहीं है जिसके द्वारा हम जो है घमंड कर सकते हैं सो आवर एक्सेप्टेंस बिफोर गॉड इज बेस्ड ओनली fully on the basis of his grace only so hamara jo grant kiya jana chahiye wo puri tarah se prabhu ke anugrah ki wajah se hi hua hai so I want to set some examples to main kuch udaharan kehna chahunga see in the old testament we see that the prophet Elijah was sent to a widow to purane karan mein dekhte hain ki jo nabi jo Elijah tha usko ek widow जो विधवा है उसके यहाँ भेजा गया था सो ऑल ओवर दैट कंट्री देयर वाज फेमिन तो उस पूरे जो देश है वहाँ पर एकदम अकाल आ गया था नो रेन देयर कोई बारिश नहीं था ही वाज सेंट टू दैट विडो तो उसको उस विधवा स्त्री के वहाँ पे भेजा गया था इवन दैट विडो वाज नॉट अ ज्यू वो जो विधवा स्त्री है वो एक यहूदी भी नहीं थी सी हाउ गॉड हैज चोसन देखो प्रभु ने कैसे चुन लिया एंड गॉड हैज चोसन अ क्रो टू फीड दैट मैन और प्रभु ने चुना उस कौवे को उस व्यक्ति को खाना यानी भोजन दिलाने के लिए एंड दैट विद मीट और वो भी मांस के द्वारा इफ अ क्रो फाइंड्स अ मीट और व्हाटएवर इट इज वर्स्ट मीट इट विल टेक एंड ट्राई अवे एक कौवे को कुछ भी तरीके का पैसा भी वो मांस होने तो मिलेगा तो वो लेकर उसे उड़ जाएगा बट गॉड हैज चोसन दैट क्रो टू फीड दिस प्रॉफिट प्रभु ने उस कौवे को चुना है उस नबी को तृप्त करने के लिए इन मैथ्यू चैप्टर 21 मत्ती उसके 21वें अध्याय में देयर वाज अ रीड देयर वाज अ डंकी एंड अ कॉट यहां पे भी देखते हैं कि यहां पे एक गधा है और एक बकरी है देयर वाज अ डंकी व्हिच वाज एक्सपीरियंस्ड अ डंकी टू carry anybody on his back तो एक अनुभवी गधा था एंड कोल्ट आल्सो वाज देयर गधा जो है वो कुछ भी लोड ले सकता था वहां पर एक बकरी भी था द कोल्ट मींस नॉट ओनली यंगर बट इट इज नो एक्सपीरियंस एट ऑल तो कोल्ट जो बकरी है वो उसको कुछ एक्सपीरियंस यानी कुछ अनुभव भी नहीं था बट जीसस यूज्ड दिस कोल्ट ओनली देन यीशु मसीह ने रिटन देयर इन 21:7 दैट ही सैट ऑन द कोल्ट्स तो यहाँ पर वचन साथ में देखते कि वो जो बकरी है उस पर बैठा सो इफ वी वांट टू राइड ऑन अ डंकी व्हिच वन वी शुड यूज वेदर द एक्सपीरियंस्ड डंकी द अनएक्सपीरियंस्ड वन तो अगर हमें किसी पे बैठना होगा एक अनुभवी गधे या तो अनुभव नहीं है उस पर बैठेंगे किस पर बैठेंगे हम नॉर्मली वी वांट टू यूज अ डंकी आमतौर पे हम उस गधे को चुनेंगे एटलीस्ट इफ इट इज अ हॉर्स यू विल बी हैप्पी हॉर्स तो अगर वहां पर अगर घोड़ा रहेगा तो और खुश रहेंगे बट द लॉर्ड चोसन द डंकी एंड दैट टू ए कोल्ट ए न्यू अनयूज्ड डंकी अनएक्सपीरियंस्ड डंकी तो हम देखते हैं कि प्रभु ने उस गधे को चुना और वो गधे जिसको एक्सपीरियंस यानी कुछ अनुभव भी नहीं था सी देयर इज वन अनदर एग्जांपल आई वांट टू से इन जॉन चैप्टर 2 एक दूसरा उदाहरण देना चाहूंगा यूहन्ना उसके दूसरे अध्याय में या हियर आल्सो वी वांट see that God was doing his first miracle there in a wedding to yahan par hum dekhte hain prabhu jo hai wo ek pehla chamatkar karne wala hai vivah mein see the wedding feast is going on and there's a scarcity of wine
तो यहाँ पे शादी का शादी चल रहा है और वहाँ पे कुछ कमी आ गई है When the wine ran out, the mother of Jesus said, "You know, no wine." जब वो मदी जो दाखों तो खत्म हो गया वाइन खत्म हो गया तो यीशु मसीह की माँ आकर कहने लगी कि वहाँ पे कोई दाखों तो नहीं है and then she said whatever he says to you is true the mother Mary said to the servants that so whatever he says is true तो जो यीशु मसीह की जो माँ है वो कह रही है कि जो कोई भी वो कह रहा है तुम उसे करो then we see in verse 6 now there were 6 stone water pots Set for what? 6 verse 6. John, verse 2. Chapter 2, verse 6. So, we have 2 verses 6 mein hum dekhte hain. Now, there were 6 stone water pots set there for the Jewish custom of purification containing 20 or 30 gallons each. 6 verse 6. John, chapter 2, verse 6. वहाँ यहूदियों के शुद्ध करने की रीति से अंदर पत्थर के 6 मटके धरे थे तो प्रिपेयर फूड और वाइन वी विल बी यूजिंग ए क्लीन वाटर पॉट से और क्लीन वेसल समझो तो वहाँ पर कुछ वाइन या तो फिर कुछ तैयार करने के लिए कुछ साफ तरीके का जो वेसल यानी कि जो मटका या तो कुछ कटोरा होता है वो इस्तेमाल करते हैं मैं वो मैं यूसी मैं वाइट विल बी क्लीन द वाटर वेसल्स ऑलरेडी क्लीन एंड तो मेरे घर पर भी देखा मेरी पत्नी जो है वो साफ करती है जब भी वो दूध लेने जाती है तो अदरवाइज मिल्क विल गेट फाइल नहीं तो वो जो दूध है वो खराब हो जाएगा बट हियर द लॉर्ड इज यूजिंग द वाटर पॉट्स स्टोन पॉट्स केप्ट टू फॉर प्यूरिफिकेशन दैट मींस ए क्लीनिंग पर्पसेस तो यहाँ पे हम देखते हैं कि यीशु मसीह जो 6 पत्थर के जो मटके थे वो इस्तेमाल कर रहे साफ करने के लिए सो वी विल नेवर यूज वाटर पॉट्स केप्ट आउटसाइड फॉर प्यूरिफिकेशन फॉर फिलिंग ड्रिंकिंग वाटर तो कभी भी जो जो पत्थर के मटके थे वो इस्तेमाल नहीं करेंगे साफ करने के लिए ये सीरी से यार ऑर्डिनरी वाटर पार्ट्स विच आर नॉट इवन यू नो क्लीन दे टू इज मिरेकल ऑफ चेंजिंग वाटर इनटू वाइन तो एक साधारण सा वो पत्थर का मटका इस्तेमाल कर रहे वो प्यूरिफिकेशन इनको साफ करने के लिए देन आल्सो ही इज यूजिंग दोस सर्वेंट्स दैट ही इज आस्किंग देम टू फिल दैट वाटर पार्ट्स विद वाटर और वो ये भी कह रहा है कि उनके नौकरों को कि तुम कह रहा है कि तुम उस मटके का जो है वो भर दो those people simply fill the water और वो जो लोग हैं लोग एकदम जाकर उन्होंने उस मटके को भर दिया that they will do because Mary was a relative of that person who is the host he said do whatever he says so he asked them to fill the water they carried and filled the stone parts with water that's correct तो वो लोग ने वो जाके किया कि मरियम जो वहाँ जिसका शादी होना हो रहा था उसके रिलेटिव में थी उन्होंने उसको कहा और उन लोग जाके उसको भर दिए बट आफ्टर दैट जीसस सेज विदाउट डूइंग एनीथिंग ही वाज नॉट ए प्रेइंग और टचिंग और एनीथिंग ही इज नॉट एडिंग सम केमिकल्स नथिंग ही इज नॉट इवन टचिंग ही सेज दे वर फिलिंग द वाटर पार्ट्स विद ऑल स्टोन पार्ट्स विद वाटर दे वर केप्ट फॉर प्यूरिफिकेशन एंड फ्रॉम हियर ही सेज go carry that water and bring it to the waiter head waiter तो यहाँ पर हम देखते हैं यीशु मसीह कुछ कह रहे नहीं चमत्कार करने के लिए वो सिर्फ कह रहे हैं कि तुम उस मटके को भर दो और जाकर लेके जाओ verse 7 we read fill the water pots with water they filled them और यहाँ आगे देखते साथ में कि मटकों में पानी भर दिया और उन्हें मुंह मुंह भर दिया they were empty water pots that's why they can able to fill the pots और वो जो मटके थे वो पूरी तरह से खाली थे इसलिए वो लोग उसको भर सके and he said to them draw some out and now and take it to the head waiter so they can और उन्होंने आगे कहा कि अब निकाल कर दोष के प्रधान के पास ले जाओ will we do it this just think it over क्या हम ऐसा करेंगे जब आप सिर्फ सोचो the feast is going on वहाँ पर वो भोजन है भोजन वगैरह सब चल रहा है the head waiter is the chief supplier there head waiter is the chief और वहाँ पे जो वेटर जो है सबसे ऊपर जो है वो चीफ है वहाँ पे मेन है जो सप्लाई कर रहा है वो सब ही सप्लाइंग वाइन और वो वाइन जो है सबको दे रहा है वहाँ पर इफ दिस सर्वेंट्स यूज्ड देयर माइंड और इंटेलिजेंस दे विल नॉट टेक इट दैट अगर ये जो नौकर है उन्होंने अपना दिमाग इस्तेमाल किया होता तो वो जो मटके भरे हुए थे वो नहीं ले जाते थे वहाँ बिकॉज दिस वाटर पॉट इज इंटेंडेड फॉर प्यूरिफिकेशन पर्पस क्योंकि
क्योंकि ये जो मटके इस्तेमाल किए जा रहे थे वो प्यूरिफिकेशन के लिए थे, साफ रीति करने के लिए. दे आर द पर्संस हु ड्रा सम वाटर सम फ्रॉम समवेयर एंड दे हैव फिल्ड इट देयर. तो ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने मटका वहां से भरा और जाकर दे दिया वहां पर. स्टिल इट इज वाटर. फिर भी वो पानी है वहां पर. जीसस हैज नॉट डन एनीथिंग. यीशु मसीह ने वहां पर कुछ किया नहीं है. ही सिंपली से वर्ड्स. उन्होंने सिर्फ वहां पर सेट के वर्ड उन्होंने सिर्फ कहा और भेजा. राइट एंड give it to the head waiter, take it to the head waiter. उन्होंने कहा कि तुम उसको मटके ले जाओ और वो हेड वेटर जो है जो सबसे ऊपर है उसको जाकर दे दो. If we take it and fill the clean vessels used for wine supply there, some dirty water, what will happen? अगर तुम ले जाकर कुछ गंदे पानी में जाके गिरेगा तो क्या होगा? Without seeing if that head waiter supplies to the guests, there will be some problem actually. अगर वो मटके जो भरे होते पानी को बिना देखे अगर वो जाकर सप्लाई करता तो क्या होगा? इंटेलिजेंट पीपल विल नॉट डू. अगर हम कुछ चतुर लोग हैं तो हम नहीं करेंगे वैसा. सो व्हाट दैट मैन विल से. तो वो व्यक्ति क्या कहेगा? आर यू अ फूल टू ड्रिंक दिस वाटर एंड पोर दिस इन दिस वाइन पॉट. तो वो कहेगा कि क्या तुम मूर्ख हो, तुम्हें पानी को लेकर आए हो इस वाइन के जो बॉटल उसको भर के. जीसस यूज्ड दोस पीपल हु आर नॉट इंटेलिजेंट. दे आर जस्ट लेबरर्स. दे आर रेडी टू डू व्हाटएवर ही सेज. दैट्स ऑल. लेकिन यीशु मसीह ने ऐसे लोगों का इस्तेमाल किया जो चतुर नहीं है. वो लोग साधारण लोग हैं. उन्होंने सिर्फ लिया और जाकर कर दिया. सो गॉड इज यूजिंग फूलिश पीपल ऑफ दिस वर्ल्ड टू हिज मिरेकल्स. तो प्रभु ऐसे मूर्ख लोगों का इस्तेमाल कर रहा है अपने चमत्कार करने के लिए. सो इन दैट पैराबल यू आर सीइंग वी वर मेडिटेटिंग फ्रॉम द मॉर्निंग डे in Matthew 20 also we read that people who are useless all the day long there are no one to give any job to them and God is choosing those people. और हम पहले जो दृष्टांत सुबह में देखा था उसमें वचन में वहाँ पे कहा जा रहा है कि जो लोग जिसके पास कुछ काम नहीं है जो बेकार बैठे हुए हैं प्रभु ऐसे लोगों को चुनता है. So dear brothers, it is not our merit. God is choosing people who are weak, who are foolish, who are useless. And so, if we are chosen, God has chosen us because we have that one of that qualification for us. तो प्रभु हम देखते हैं ऐसे लोगों को चुनता है जो कमजोर है, जो मूर्ख है, जिनके पास जो बेकार बैठे हुए हैं, जो गरीब है. प्रभु ऐसे लोगों को चुनता है. तो अगर प्रभु ने हमें चुना है तो हमें पता चलना चाहिए कि it's not based on gaining. किसी भी काबिलियत हमारे अंदर है उसकी वजह से नहीं. So if so, then how do we claim that how these people are considered equal to me? अगर ऐसा है तो हम कैसे बराबरी कर सकते हैं कि ये लोग मेरे तुलना किए जा रहे हैं? Whether based on seniority, या तो उस तरह कुछ senior है उसकी वजह से, or based on intelligence, या उस तरह कुछ ज़्यादा होशियार है उसकी वजह से, or based on talents, या उस तरह कुछ अलग नए talent है, or it's natural talents, या तो कुछ स्वाभाविक तरह के talent है तो, or we claim anything based on the gifts that God has given to us. और या तो हो सकता है कि हम इस वजह से कह रहे हैं कि प्रभु ने हमें कुछ उपहार दिए उसकी वजह से. और एंट्रेंस टू द किंगडम इज प्योरली बेस्ड ऑन गॉड्स ओन साइज, गॉड्स ओन जेनरोसिटी एंड ग्रेस एंड गॉड्स ओन राइटियसनेस. दैट इज द राइटियसनेस ऑफ जीसस. तो प्रभु के राज्य का जो प्रवेश है वो पूरी तरह से प्रभु का जो करुणा है, प्रभु का जो खुद का चुनाव है उसके वजह से, प्रभु जो किरदार है उसकी वजह से देता है. सो लेट अस हैव दिस एटीट्यूड. तो हम सभी लोग ऐसा मनोवृत्ति रखें. सो दैट इज व्हाट पॉल इज राइटिंग इन 1 कोरिंथियंस चैप्टर 1 फ्रॉम 26 ऑनवर्ड्स. सी हाउ यू आर कॉल्ड. तो इसलिए पहला कोरिंथियों पहले 26वां वचन पॉलस कह रहा है कि देखो तुम्हें किस तरह से बुलाया गया है. देयर आर मोर वाइज पीपल, मोर स्ट्रांग पीपल, मोर इंटेलिजेंट पीपल इन द वर्ल्ड. बहुत सारे संसार में जो है बहुत ज्यादा तुमसे ज्यादा चतुर, सबसे ज्यादा होशियार लोग है. God is not called on that basis. प्रभु ने उस नजरिए से प्रभु ने तुम्हें नहीं बुलाया है. God has not chosen us on that basis. प्रभु ने उस तरीके से देख के प्रभु ने तुम्हें नहीं चुना है. So we have nothing to boast about. तो हमारे अंदर कुछ भी नहीं रहना चाहिए जिसके और हम घमंड करें. We have nothing to murmur against God. How you can make them equal to us on the basis of anybody. तो तुम कुछ भी नहीं हो कि तुम कुड़कुड़ाओ, शिकायत करो कि तुम कैसे मेरे तुलना में उस व्यक्ति को बराबरी दे करो. The Lord said first should be last and last should be first. प्रभु ने कहा कि जो पिछले है वो आगे पहले रहेंगे, जो पहले है वो लोग पीछे हो जाएंगे. God की सापोस सांसे we can see that Andrew, Peter, John they were not first. हम देखते हैं आंद्रयास, पतरस,
जो वैसे लोग हैं उनको पहले बुलाया गया था दे वर लिविंग इन दिस वर्ल्ड इवन आफ्टर जीसस डाइड वो लोग संसार में जी रहे थे यीशु मसीह मरने के बाद भी बट हु एंटर्ड दी पैराडाइज फर्स्ट लेकिन कौन सा व्यक्ति जो है वो स्वर्ग के राज्य में पहला प्रवेश किया